गाइस वेलकम टू पायल्स ब्लॉग। और आज है ईटिंग चैलेंज जो कि तो मेरे को आज पता है हमारे ये हार पास है जाएंगी 2 पिज़्ज़ा और मेरे पतिदेव चैलेंज कर रहे और हैं। वो हम पहले ही डिवाइड कर चुके हैं अकॉर्डिंगली। हाँ, तो चैलेंज ये है कि ये है मेरे 500 रुपीज़। ये मेरे 500। हाँ, जो भी पहले खाएगा ये उसको पत्ती 1000 रुपीज़ उसकी। मिलेंगे। वैसे तो ये पत्ती बाद में इसी के पास जानी है, पता है पतियों के हाल। तो टाइमर सेट कैसे करेंगे? टाइमर सेट करो आप। टाइमर सेट नहीं करना ये, क्यों? वैसा चैलेंज नहीं करना हमने, मरना थोड़ा ना। हाँ तू टॉपिंग कर ले अपनी, स्टार्ट आप जो भी इधर आ करना जाओ। है। भाई लोग, अपन को तो लाल मिर्ची ज़्यादा पसंद है और मेरी वाइफ चाहती है कि चैलेंज कंप्लीट ना हो। बोलना अच्छा नहीं लगता पर पायल विल वाइट द डस्ट। या टाइमर सेट कर दो आप। नहीं, टाइमर सेट करने की जरूरत नहीं है, हम रिकॉर्ड नहीं बना रहे, हम आपस में खेल रहे हैं कौन पहले खाएगा। तो आप अच्छे से इधर तो आ जाओ, इधर हो जाओ सॉरी पूरे। मेरे को पता तू जल्दी खा जाएगी यार। हाँ, तो मेरे 1000 रुपीज़ चाहिए ना। 1000 क्यों चाहिए? 500 तो तेरे अपने। हाँ, मतलब 500 चाहिए तो पूरे 1000 हो जाएंगे ना वो। टाइमर सेट करो आप, टाइमर सेट करके चलाते हैं। नहीं, टाइमर सेट नहीं करूँगा मैं, सॉरी। क्यों? नो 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 नो। फिर तो हम बहुत आराम से खाएंगे ना, टाइमिंग होनी चाहिए। नहीं नहीं, अरे किसने कितनी जल्दी खाया? तो तभी तो जल्दी खाएंगे। चलो फिर जल्दी करते हैं स्टार्ट, पहले ही पी लेती हूँ मैं। वो आवाज़ आती है मुंह से, चर्र चर्र चर्र, कहाँ से आएगी वो? ऐसे मार थोड़ना है ये। चलो। अच्छा 3 2 1 पे ना, ऐसे नहीं। हाँ रुक जाओ यार, बहुत गर्म है ये तो। देखिए तो बहुत गर्म है। Cheers guys and 3। हैप्पी न्यू ईयर। हैप्पी न्यू ईयर अभी नहीं। 3 2 1 लेट्स गो। बहुत गर्म है। पहले बड़ा हो। अरे रख दो, बहुत टाइम है। आराम से खा लो। मैं दूंगी 500 रुपीज़, वापस करो। अपने हाथ से देगी दोनों नोट। एंड द विनर इज पति देव। ये अभी कैमरा पे तुम्हारे पास दिख रहा होगा कि मेरे पास आ गए हैं, बाद में वापस जाएंगे दोनों। टिपिकल इंडियन पतीज
Cheers.